लद्दाख की पहाड़ियां अपने अद्भुत सौंदर्य और शांत वातावरण के लिए प्रसिद्ध हैं। ये पहाड़ियां ऊंची बर्फ से ढकी और निर्जन होती हैं, जो साहसिक यात्रियों को आकर्षित करती हैं। यहाँ के रास्ते संकरे, पथरीले और घुमावदार होते हैं, जो कठिनाई के बावजूद रोमांच से भरपूर हैं। खारदुंगला जैसे दर्रे दुनिया के सबसे ऊंचे मोटरेबल रास्तों में गिने जाते हैं। इन रास्तों पर चलते हुए रंग बिरंगे प्रार्थना, झंडे याक और तिब्बती संस्कृति की झलक देखने को मिलती है। लद्दाख की पहाड़ियां प्रकृति की सुंदरता दिखाती हैं।